वेलकम सना। सीधी सादी खुशी है सुपर, तालियां होनी चाहिए सना के लिए। हेलो, ओ आज हमारी मैचिंग हो रही है वैसे। अहमद भाई तालियां होनी चाहिए। सना आ गई है मैदान में। सना इस बार तुम जीत रही हो बाय द वे मैचेस, हाँ ऐसा है ना? ऐसा तो नहीं है। कितने मैच जीते तुमने? चीटिंग से हरवाया किसी ने मुझे। फिर देखा आ गई। अरे यार अजीब ही है, मेरे ऊपर ही मुद्दा, एक ये और एक अदनान सिद्दीकी मेरे ऊपर मुद्दा डाले जा रहे हैं। आज का मैच जीतना है कि हारना है? बिल्कुल जीतना है। देख लेते हैं क्या करती हैं आप। हाँ। क्योंकि आज हमारे साथ हैं कानून के लंबे हाथ, गुजरांवाला के कप्तान। प्लीज वेलकम एजाज असलम। किन्नौर रिफ्रेश करो।